इन पक्षियों की आवाज सुनकर आपकी भी फट जाएंगी। नंबर 1 पे आता है लाफिंग कुक्काबुर्रा और इसकी आवाज ऐसी होती है जैसे मानो कोई चुड़ैल हंस रही हो। नंबर 2 पे आता है लोन बर्ड। अगर आप इस पक्षी की आवाज रात को सुनेंगे तो आपकी फट जाएंगी। नंबर 3 पे आता है साबिल बर्ड और ये बर्ड ऐसी आवाज निकालता है जैसे मानो कोई AK-47 चला रहा हो। तो दोस्तों कमेंट में बताना आपको किस पक्षी की आवाज सबसे ज्यादा डरावनी लगी।